अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम टू ICMA एडवाइजरी फोरम। जैसा कि आप सबको पता है, ICMA एडवाइजरी फोरम, ICMA पाकिस्तान का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें हम इंडस्ट्री लीडर्स को इनवाइट करते हैं ताकि उनसे उनके सेक्टर से रिलेटेड डिस्कशंस कर सकें और कुछ सजेशंस और एडवाइजेज हम आगे प्रेजेंट कर सकें टू गवर्नमेंट, टू रेगुलेटर्स, टू बिजनेसमैन, टू कॉर्पोरेट सेक्टर एंड ऑल्सो टू ऐड टू द अंडरस्टैंडिंग ऑफ आर ऑडियंस। तो आज जो हमारा टॉपिक है, इट्स अ वेरी क्रूशियल टॉपिक, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट सेक्टर ऑफ पाकिस्तान इकोनॉमी एंड इट इज़ द पाकिस्तान टायर मार्केट। सो द टायर मार्केट एंड टायर इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान इज़ करेंटली एक्सपीरियंसिंग ग्रोथ ड्यू टू इंक्रीज इन डिमांड इन द व्हीकल्स एंड ऑटोमोबाइल्स। वी कैन एट्रीब्यूट दिस ग्रोथ टू द फैक्ट दैट पॉपुलेशन इज इंक्रीजिंग, देयर इज रैपिड अर्बनाइजेशन, बैंक्स आर ऑफरिंग लोन फाइनेंसिंग फैसिलिटीज एंड ऑल्सो इनकम लेवल ऑफ कंज्यूमर्स आर राइजिंग। We should also not forget the fact that there would be rapid road urbanization owing to CPEC, China-Pakistan Economic Corridor, which would further fuel the growth and increase in demand of this industry. Also, not to forget that government is also playing its part to encourage growth in this sector. For example, they are focusing on macroeconomic reforms, let's say by raising taxes on import of tires in Pakistan to encourage domestic production and purchasing, as well as the rising demand for tires. Because of the rising demand for tires, local as well as foreign investors are investing in the region, and there is also plans ke jo key market players hain, they will be establishing their new manufacturing sites in Faisalabad economic zone. So all in all, looking forward, this market is projected to reach a consumption volume of 28.5 million units by 2024. तो आज के जो हमारे गेस्ट हैं वो इस सेक्टर के काफ़ी जाने हुए नाम हैं और उनका नाम है सर गुलाम अब्बास। ही इज़ करेंटली द CFO ऑफ पेंथर टायर्स लिमिटेड विथ 17 ईयर्स ऑफ इंडस्ट्री एक्सपीरियंस इन फाइनेंस सेक्टर वर्किंग विथ लीडिंग मैन्युफैक्चरर्स एंड एजुकेशन वाइज ही इज़ इन FCMA, ही इज़ मास्टर्स इन इकोनॉमिक्स, ही इज़ इन FCA एज वेल एंड ही हैज़ बीन एसोसिएटेड विथ Toastmasters Club in various capacities as well. So Sir Gulam Abbas, thank you very much for taking out time today and for being part of this session. Thoda sa aap apne journey ke bare mein kuch batana chahenge? First of all, thank you so much Javeria for inviting me to this very important session, and I will appreciate the initiative of ICMA Pakistan in this regard. This initiative will not only help the members of the institute to understand the businesses, the industry and the economy of Pakistan as a whole, and this will give a bigger picture to the members of the institute so that they would be able to understand all the risk factors and opportunities available in various sectors of the economy. On the other side, it's also helpful for the regulator, for the policy makers and for the general public, for the information being shared here for the area specialist and the field experts. So I really appreciate the initiative of ICMA Pakistan in this regard. Over to you. Thank you very much sir. So bilkul basic se start karte hain. पहले तो आप हमारी ऑडियंस के लिए थोड़ा सा टायर इंडस्ट्री को डिफाइन करें कि व्हाट इज़ द कॉन्सेप्ट ऑफ दिस इंडस्ट्री इन पाकिस्तान एंड व्हाट रोल दिस इंडस्ट्री इज़ प्लेइंग टुवर्ड्स द इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान। विद रिगार्ड टू योर क्वेश्चन अबाउट द टायर इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, यस, इट हैज़ नाउ बिकम द इंडस्ट्री, रियली इट हैज़ बिकम द इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, बिकॉज द साइज ऑफ दिस इंडस्ट्री हैज़ ग्रोन अप टू द ट्यून ऑफ 140 बिलियन rupee. Wow. Yes, the general public of Pakistan is now consuming 140 billion rupee a year for the purchase of tires and tubes of various types of vehicles in Pakistan. This is a big number, I must say, and accordingly, if 140 billion purchases are being made in this sector, which means that almost 40 to 50 billion contribution is being also made in the government exchequer. This sector is also contributing directly or indirectly the employment or the entrepreneurship opportunities for the entrepreneurs and the professionals and the workforce of around 300,000 to 400,000 people. This is a big number indeed, I must say.
And interestingly, the size of this market is growing at the rate of 10 to 12% a year, which means that every year, the size of this market is increasing by rupees 15 to 16 billion. Meaning thereby a new company can be entertained every year in this part of the economy. It's a big opportunity for the local investors as well as for the foreign investors. And this is only for the supply of tires and tube in the local market. But I see that greater opportunities are being created worldwide for the Pakistan manufacturer or the foreign manufacturer establish their tire manufacturing unit here in Pakistan, because I see that China is facing a different set of anti-dumping duties from the Europe and the America, and for that reason the big investors, big companies of Chinese, they are just having they are just searching some good partners here in Pakistan so that they can establish their manufacturing unit here in Pakistan, and from there they can export their tires and tubes to the other countries of the world to avoid the anti-dumping duties. This is a high volume, low margin business, I must say, and the anti-dumping duties being imposed that ranges from 10% to 20%, that is a big number of duty. So a big amount of duty. So if they establish their manufacturing unit in Pakistan here, like in Gwadar or any industrial area in the vicinity of Karachi, they would be in a position to export the same brand of tires without having attracting such anti-dumping duties and still be maintaining their decent margin. So it's another avenue for the tires export from Pakistan. But if we categorize the total tire market, if we say that the total demand of the tire industry, tire products in Pakistan is of 100 billion, 140 billion rupees. So which means that the local industry is producing tire to the tune of this amount? Not really. The local industry is just contributing to the extent of like 30 to 40%, meaning thereby 50 billion rupee products of tires and tube are being currently sold by local industry in the Pakistan market. The remaining 80 to 90 billion products of tires and tubes are being sold in Pakistan market that are being imported either through the legal channel or through the channels that are illegal, that we say that is through smuggling. So the smuggling indeed is the area where the government need to look into to facilitate the further future investment in this sector. Secondly, one of the greater opportunity that lies, as said in the preamble, Madam Javeria, that the vehicles automobile market in Pakistan is also growing at a faster pace. In spite of the COVID effect, I have seen that all the tire manufacturing companies in Pakistan have still experienced a positive growth, and they have closed their financial year like on June or December with a positive growth in their sale numbers. So I see this is a big industry and carry a huge potential of investment and growth in the foreseeable future. थैंक यू वेरी मच सर गुलाम अब्बास, आपने जो है वो पोटेंशियल के बारे में बात की और काफ़ी इंकरेजिंग सिचुएशन आपने हमारे साथ, काफ़ी इंकरेजिंग पॉइंट्स शेयर किए. थोड़ा सा सर ब्रीफली अगर आप चैलेंजेस पे भी जो है वो टच कर लें कि व्हाट आर द चैलेंजेस दैट दिस इंडस्ट्री इज़ फेसिंग और गवर्नमेंट कैसे हेल्प कर रही है लोकल मैन्युफैक्चरर्स को टू ओवरकम दीज चैलेंजेस. इंटरेस्टिंगली आई वॉज इन अ मीटिंग इन द मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड वेयर one entrepreneur, the owner of tire manufacturing company here in Pakistan, made a very blunt statement to the Minister of Commerce that we are not competing with the importer, we the local manufacturer are competing with the government of Pakistan, because some of the policies of the government of Pakistan are detrimental to the local industry. They are hindering the growth of this industry. And that was very true statement, because I have some detailed knowledge about that. One of the big challenge that this industry is facing for years and years is that of smuggling.
स्मगलिंग का देखें अगर देखा जैसे मैंने पहले बताया कि ऑलमोस्ट 1/3 ऑफ द टोटल डिमांड ऑफ द पाकिस्तान मार्केट इज़ बीइंग कैटर्ड थ्रू द स्मगल्ड प्रोडक्ट्स। अब स्मगलिंग से क्या है, एक तो जो गवर्नमेंट की एक ड्यू कंट्रीब्यूशन आनी है ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस की, वो गवर्नमेंट को नहीं आ रही होती। सेकेंडली चूँकि जो लोकल मैन्युफैक्चरर वो जितनी भी प्रोडक्ट बनाते हैं उसके ऊपर वो ऑलमोस्ट 25-30% डिफरेंट टैक्सेस जो है ना वो गवर्नमेंट एक्सपेक्टर में कंट्रीब्यूट कर रहे होते हैं। अब जो उनकी कॉस्ट है उसके ऊपर 25-30% जो टैक्सेस हैं वो बिल्डन होते हैं, फिर मार्केट प्राइस डिटर्मन होती है। अब जो स्मगल प्रोडक्ट्स आती हैं वो अपनी सेल प्राइस FOB प्राइस पे आ रही हैं, बट उसके ऊपर जो उनका ड्यू शेयर है ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस का वो अराउंड 40-45% है, वो उसमें मिसिंग होता है। इसकी वजह से जो स्मगल्ड प्रोडक्ट जो स्मगलर हैं या जो स्मगल्ड प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं वो एडवांटेजियस पोजीशन पे होते हैं, ऑलमोस्ट वो 10% से 20% तक चीपर प्रोडक्ट पाकिस्तान में बेच सकते हैं। तो ये जो 10 से 20% का जो डिफरेंस है ये किसी भी बिज़नेस के लिए उसकी फिजिबिलिटी या बना देता है या उसको फिजिबिलिटी को आउट कर देता है। तो जब ये स्मगलर आके 10 से 20% प्रोडक्ट्स पाकिस्तान के मार्केट में चीपर रेट्स पे बेचते हैं, इससे जो लोकल मैन्युफैक्चरर हैं उनको दो चैलेंजेस आते हैं। एक तो ये है कि या उनके जो मार्जिन वो थिन मार्जिन पे ऑलरेडी काम कर रहे हैं तो वो मार्जिन या तो फर्दर थिन हो जाते हैं या वो लॉस मेकिंग प्रोडक्ट में चले जाते हैं, प्रोडक्ट लॉस मेकिंग प्रोडक्ट हो जाती है। सेकेंडली ये होता है कि वो मार्केट शेयर रिटेन करना उनके लिए बड़ा चैलेंज होता है। अगर वो मार्केट शेयर रिटेन नहीं कर पाते और उनकी प्रोडक्शन लेवल नीचे आते हैं उससे उनकी इकॉनमीज ऑफ स्केल भी इफ़ेक्ट होती हैं। तो इन द लॉन्ग रन इवेंचुअली ये होता है कि जो लोकल इंडस्ट्री है या वो अपने लेवल को कम करती रहती है या वो इवेंचुअली जो बिज़नेस ऑपरेशंस हैं अपने उसको क्लोज करने पड़ते हैं। तो इसका काफ़ी फेटल इम्पैक्ट होता है स्मगल्ड प्रोडक्ट का किसी भी इकॉनमी के ऊपर और किसी भी इंडस्ट्री के ऊपर। सर आप स्मगलिंग की बात कर रहे हैं, थोड़ा सा और डिटेल में इसको डिस्कस करते हैं कि किस तरह से पाकिस्तान में स्मगलिंग हो रही है, अगर आप थोड़ा डिटेल में बताएं और इसके क्या इम्पैक्ट आ रहे हैं पाकिस्तान की इकोनॉमी पे, एज वेल एज़ गवर्नमेंट क्या एफर्ट्स कर रही है ये स्मगलिंग को रोकने के लिए। देखिए अगर टायर की स्मगलिंग की बात करें तो तीन बड़े एवेन्यूज़ हैं स्मगलिंग के, जो जिस चैनल से स्मगलिंग पाकिस्तान के अंदर हो रही है। सबसे ये है कि पाकिस्तान चूँकि लेंथ में है तो पाकिस्तान के बॉर्डर जो है ना वो ईरान अफगानिस्तान इंडिया के साथ वो इतनी लेंथ में मिल रहे हैं तो लैंड रूट के ज़रिए स्मगलिंग ज़्यादा हो रही है। फिर उसके बाद जो सबसे बड़ा सोर्स है स्मगलिंग का वो अफगान ट्रांजिट ट्रेड है। वो हमें 2-3 साल पहले बड़ा उसमें एक स्कैम आया था कि जी तकरीबन जितने कंटेनर्स अफगान ट्रांजिट ट्रेड के पाकिस्तान पोर्ट कराची पोर्ट पे आते हैं और वो अफगानिस्तान बॉर्डर से उसको ऑलमोस्ट कोई 50% उसको क्रॉस करते हैं, बाकी पाकिस्तान के मार्केट के अंदर ही डंप हो जाते हैं। अब उसमें चैलेंज ये है हमारे कुछ ऐसे हम रीजनल कंट्रीज़ के साथ मौजूद हैं जिनकी एफर्ट है, कॉन्शियस एफर्ट है कि पाकिस्तान की इंडस्ट्री को पाकिस्तान की इकॉनमी को फोकस करके टारगेट करके उसको हिट किया जाए किसी तरीके से भी, तो वो इन चैनल्स को यूज़ करके जो है ना वो पाकिस्तान की इंडस्ट्री को टारगेट करते हैं। तो जो थर्ड एक बड़ा इंटरेस्टिंग चैनल है जिससे स्मगलिंग पाकिस्तान के अंदर टायर्स की हो रही है वो है लीगल चैनल्स के थ्रू स्मगलिंग। उसमें होता यह है कि जो पाकिस्तान के अंदर जो ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस हैं वो गवर्नमेंट ने फिक्स किए हुए हैं पर टायर। अब होता ऐसे है जब टायर डिफरेंट साइज़ के हैं, 30 इंच का टायर है, 28 इंच है, 22 है, 18, 16, तो उसमें वो ये करते हैं कि जो बड़ा टायर है उसके अंदर 28 इंच का टायर है उसके अंदर 22 इंच का टायर फिक्स करते हैं, फिर 20 इंच का टायर है, 18 इंच का, 16 इंच का। यूँ होता ही है कि एक टायर के अंदर ऑलमोस्ट 10 से 12 टायर फिक्स हो जाते हैं। तो जब उसकी क्लियरेंस होती है तो चूँकि एक टायर के अंदर स्पेस में आ रहे होते हैं तो उनकी उसके ऊपर एक टायर के ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस पे होते हैं, बाकी जो उसके अंदर एडिशनल 9 या 10 टायर होते हैं वो ड्यूटी फ्री पाकिस्तान के अंदर इंपोर्ट हो जाते हैं। अब वो ऑब्वियसली चूँकि उसके ऊपर इंपोर्टर की कॉस्ट नहीं लगी होती, ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस उसके ऊपर नहीं लगे होते, तो वो यहाँ आके एक चीपर रेट पे बिकते हैं, तो वो लोकल मैन्युफैक्चरर को इफ़ेक्ट करते हैं। तो ये तीन मेजर सोर्सेज हैं स्मगलिंग के पाकिस्तान के अंदर। अच्छा, इसको स्मगलिंग को अगर मैं ये कहूँ कि जी ज़ीरो हो जाएगी स्मगलिंग तो मिनिमम हो ही नहीं सकती कि जी इसको ज़ीरो किया जा सके। यस, इसको मिनिमाइज़ किया जा सकता है। लाइक जिस तरह हम बात की हमने कि जी कंटेनर में आते हैं तो एक टायर इंपोर्ट होता है, 10 इंपोर्ट होते हैं, एक की ड्यूटी दी जाती है। इस पर अगर गवर्नमेंट ये करे
कि बाय वेट अगर ड्यूटी फिक्स कर दे तो ये इशू एड्रेस किया जा सकता है। सेकेंडली जो ये पहले भी पाकिस्तान के अंदर ये था कि जितने पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ एरियाज़ हैं वहाँ पे तो ठीक है एक फ्री ट्रेड में प्रोडक्ट्स आती हैं, बट वहाँ से जब आपके सेटल्ड एरिया में प्रोडक्ट्स आती हैं वहाँ पे ऐसा डिसिप्लिन जो टैक्सेशन रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं पाकिस्तान वो इस्टेब्लिश करना चाहिए कि जब वहाँ से सेटल्ड एरिया में प्रोडक्ट्स आएँ तो वो प्रॉपर ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस पेड हों। तो कुछ ज़्यादा चैलेंज नहीं है, सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स अगर गवर्नमेंट इस पर ले और फोकस कर ले तो आई बिलीव कि ये जो स्मगलिंग अभी 30-35% पे है ये 5-10% तक आ सकती है। ठीक है, थैंक यू वेरी मच सर फॉर आंसरिंग दिस क्वेश्चन। क्विकली मैं आपसे से ये भी पूछना चाहूँगी कि इम्पोर्ट तो है टायर्स की पाकिस्तान में, क्या पाकिस्तान से टायर्स यू नो फॉरेन कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट भी हो रहे हैं? हाँ यस, जो अभी पाकिस्तान के अगर जितने पाकिस्तान के गो के बहुत ज़्यादा कंपनीज़ नहीं हैं जो टायर मैनुफैक्चरिंग कर रही हैं, बट जितनी भी कंपनीज़ हैं दे आर इन टू द बिज़नेस फॉर लास्ट लाइक मैनी डेकेड्स एंड दे हैव ग्रोन अप इन द साइज एंड दे आर अपडेटेड विद द टेक्नोलॉजी दैट वट एवर द प्रोडक्ट दे आर प्रोड्यूसिंग दैट इज़ नॉट लेस देन द स्टैंडर्ड ऑफ एनी इम्पोर्टेड टायर्स बीइंग हेयर इन पाकिस्तान। So they are of high quality products and currently I have seen many companies exporting their tires into Turkey, Macedonia, some European countries, Middle East, Far East like Egypt, Syria. So these are the big market. African countries, there are the big market where we have to compete with like China and India. And the local manufacturer, they have become so sophisticated over the period of time that they are competing with them like head on and just getting the business. And over like if I see in last couple of years the export of Pakistan tire products to these markets have doubled and there is still a huge potential. I believe that this the export to these countries can even grow to the level of $1 billion a year in like 5 to 10 years. And I've seen some foreign investors have invested in Pakistan and with the target to manufacture tires in Pakistan and then export those tires to other European countries and the United States. So there is a huge potential for the tire export from Pakistan. That's great sir, that's very good to know. Government sir kya role play kar rahi hai to increase the export of tires outside Pakistan? देखिए गवर्नमेंट से ज़्यादा आई बिलीव ये कंट्रीब्यूशन होती है मैन्युफैक्चरर की बिज़नेस साइड की, क्योंकि चाहे लोकल मार्केट है या इंटरनेशनल मार्केट है आपकी प्रोडक्ट आपने कोई भी बेचनी है उसमें सबसे बेहतरीन चीज़ ये है आप यू नीड टू हैव बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट एट अ बेस्ट प्राइस। अगर आप ये दोनों चीज़ें आपकी अच्छी क्वालिटी की प्रोडक्ट है और अच्छी कॉस्ट पर आप उसको प्रोड्यूस कर लेते हैं तो यू बिकम द कम्पेटिटिव टू सेल योर मार्केटिंग मार्केट सेल योर प्रोडक्ट्स नॉट इन द लोकल मार्केट बट ऑल्सो इन द एक्सपोर्ट मार्केट्स। तो उसमें हुआ देखिए इसमें आप कॉस्ट इफेक्टिव कैसे होते हैं, कॉस्ट इफेक्टिव आप टेक्नोलॉजी साथ साथ लेके आ रहे हैं जिस तरह क्योंकि टेक्नोलॉजी तो हर 5 से 10 साल के पीरियड में जो पिछली टेक्नोलॉजी है वो अपसलीट हो रही है। टेक्नोलॉजी क्या करती है, टेक्नोलॉजी आपको क्वालिटी देती है, टेक्नोलॉजी आपको एफिशिएंसी देती है। तो इस अगर टेक्नोलॉजी अपग्रेड करते हैं तो आप एक अच्छी क्वालिटी की प्रोडक्ट एक अच्छी कॉस्ट के ऊपर प्रोड्यूस कर लेते हैं। और मैंने ये देखा कि पाकिस्तान के जितने टायर मैन्युफैक्चरर्स हैं दे आर रेगुलरली इन्वेस्टिंग इन देयर बिजनेसेस एंड दे आर इनटू द मार्केट नॉट इन द लोकल मार्केट एज वेल एज इन द एक्सपोर्ट मार्केट एंड आई बिलीव दैट वो अगर इस तरह ही इन्वेस्ट करते रहते हैं तो वो इंटरनेशनल मार्केट में ज़्यादा बिज़नेस कर सकते हैं। अच्छा इसमें जो गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, गवर्नमेंट देखें जिस तरह अभी रीजनल कंट्रीज़ अपनी एक्सपोर्ट की इंडस्ट्री को फैसिलिटेट करने के लिए कुछ ऐसी फैसिलिटीज़ देते हैं जो कि उसकी लोकल इंडस्ट्री को कंपेटिटिव करती है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। लाइक देखें कुछ ऐसी हैं जहाँ कुछ ऐसे एरियाज़ में पाकिस्तान में कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बड़ी हायर साइड पर है, उसकी कंपनसेशन के लिए अगर गवर्नमेंट जिस तरह पहले टेक्सटाइल सेक्टर को गवर्नमेंट ने रिलीफ दिया हुआ है आज तक पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने यही किया है कि एक सेक्टर के ऊपर बेट किया है, डाइवर्सिफिकेशन नहीं की। यही वजह है कि आज हम 5 साल पहले भी हम 20 से 25 अरब डॉलर की बात करते थे आज भी हम वहीं खड़े हुए हैं।
तो गवर्नमेंट को चाहिए कि अपना जो एरिया है वो थोड़ा फोकस एरिया है थोड़ा सा बढ़ाएं। जो इंजीनियरिंग साइड है इसमें बहुत मैसिव पोटेंशियल है, तो कुछ ऐसे सपोर्ट है जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के थ्रू भी आ सकती हैं और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के थ्रू भी आ सकती हैं, वो इंजीनियरिंग साइड पे और टायर ट्यूब इंडस्ट्री को एक्सटेंड की जाए ताकि ये भी मार्केट के अंदर, इंटरनेशनल मार्केट के अंदर कंपेटिबल हो सकें अपनी प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करने के लिए। थैंक यू वेरी मच सर। सिर्फ टेक्नोलॉजी, आपको पता है कि बिकॉज ऑफ द ग्लोबल पेंडेमिक कंपनीज जो हैं और ऑर्गेनाइजेशन इन द इंटायर इंडस्ट्रीज आर वेरी क्विकली डिजिटली ट्रांसफॉर्मिंग, तो टायर इंडस्ट्री में टेक्नोलॉजी का क्या रोल है और क्या एडवांसमेंट्स जो हैं इन द नियर पास्ट हुई हैं और क्या एडवांसमेंट्स आप फोरसी कर रहे हैं इन द नियर फ्यूचर इस पर? देखिए, अगर हम टायर की देखें ना, टायर तो आज से 30 साल पहले हम टायर जिस शेप में देखते थे आज भी टायर उसी शेप में ही है, उसकी कॉस्मेटिकली कुछ चेंजेस आई हैं, अदरवाइज टायर की शेप वैसे ही है। अगर उसके विद इन विच देखें कि उस टेक्नोलॉजी में क्या चेंज आई है, पहले बाइस टायर थे, क्रॉस प्लाई टायर थे, फिर ये रेडियल टायर्स में कन्वर्जन हुई है, बट रेडियल टायर को भी स्टार्ट हुए मतलब इट्स लाइक कपल ऑफ डेकेड्स आर बट लेकिन इसकी मैन्युफैक्चरिंग की टेक्नोलॉजी में ज़रूर जिद्दत आई है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम। देखिए, मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी ने जैसा मैंने पहले कहा कि ये बिज़नेस को हेल्प करती है एक क्वालिटी का डिज़ायर्ड लेवल अचीव करने के लिए, स्टैंडर्ड्स मीट करने के लिए, एफिशिएंसीज लेके आने के लिए। तो ये ऐसी चीज़ है कि ये आपकी प्रोडक्ट को ना सिर्फ कंपेटिटिव करती है बाकी जो इंटरनेशनल प्रोडक्ट्स है उसके कंपैरिजन में, बट आल्सो वो आपको आपके लिए बिज़नेस के लिए मार्जिन भी क्रिएट करती है। मैंने ये देखा है कि क्योंकि हम तो इसमें मेरा क्योंकि मैं इस ऑलरेडी इस इंडस्ट्री के अंदर काम कर रहा हूँ 8-9 साल से, तो इस पर हम कुछ रिसर्च भी करते हैं, बाकी कुछ ऐसे इन्वेस्टमेंट हाउसेज हैं उनसे भी डिस्कशन होती है। तो ये इंडस्ट्री बिलअमूम इस पर अपनी टेक्नोलॉजी को, मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी को अपडेट करने के लिए रेगुलरली R&D करती रहती है, जिसकी वजह से मतलब ये हाईली कंपेटिटिव है फॉर द फॉरेन कंपटीशन इन लोकल मार्केट एंड इन द इंटरनेशनल मार्केट्स। थैंक यू वेरी मच सर। आपने टेक्नोलॉजी के बारे में भी बात की, सर सबसे इम्पॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ आएंगे जो ICMA एडवाइजरी फोरम का मेन ऑब्जेक्टिव है कि बेसिकली हम कुछ स्टेप्स आइडेंटिफाई कर सकें कि गवर्नमेंट को ये स्टेप्स लेने चाहिए तो ये इंडस्ट्री ग्रो करेगी। फॉर पर्टिकुलरली स्पेसिफिकली फॉर टायर सेक्टर, आपको क्या लगता है कि गवर्नमेंट क्या स्टेप्स ले सकती है कि इस इंडस्ट्री में हम ग्रोथ विटनेस कर सकें मज़ीद? देखिए, हमने जो मेजर पॉइंट्स थे जो गवर्नमेंट को बेसिकली स्टेप्स लेने चाहिए वो हमने डिस्कस कर लिए, लेकिन 3-4 चीज़ें मैं समअप करूँगा। देखिए, 3-4 बड़े चैलेंजेस हैं ना जो टायर इंडस्ट्री के, वो रिलेटिंग टू इम्पोर्ट हैं। एक तो इम्पोर्ट में ये हो रहा है अंडर इन्वॉइसिंग हो रही है, एक लाइक अगर कोई $30 का टायर है तो उसकी जो असेस्ड वैल्यू है वो $20 पे या $15 पे फिक्स की गई है। उससे ये होता है जो उसकी $20 से $30 की जो वैल्यू है उसके ऊपर ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस की इवेजन होती है, वो चूँकि जो लोकल मैन्युफैक्चरर है वो अपनी कॉस्ट प्राइस के ऊपर ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस दे रहा होता है तो वो वहाँ उसकी कंपेटिटिवनेस आउट हो जाती है। तो गवर्नमेंट को फोकस ये करना चाहिए रेगुलरली कि जो सप्लायर्स हैं, एक तो जितनी भी बड़े कंट्रीज़ हैं लाइक चाइना, एक बस सिस्टम FBR ने इंट्रोड्यूस किया था कि जितना भी ट्रेड का डाटा है वो एक्सचेंज होता था कि वहाँ पे पाकिस्तान में जो प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट हो रही हैं उसकी वैल्यू क्या, और पाकिस्तान में जब आती हैं तो उनकी इम्पोर्ट वैल्यू क्या बनती है। तो इस तरह की एक्सरसाइज को प्रमोट करना चाहिए, और दूसरा जो है ना रेगुलरली डिफरेंट कंट्री से उनकी उन प्रोडक्ट्स की प्राइसेस मंगवानी चाहिए ताकि ये देख लें कि जी जो असेस्ड वैल्यू हमने फिक्स किए हुए IT प्राइसेस हमने सेट की हुई हैं वो कहीं मार्केट प्राइस से कम तो नहीं है। एक तो ये बड़ा चैलेंज है। अच्छा, दूसरा एक बड़ा चैलेंज और है जिसको शायद उस तरह हमारे पॉलिसी मेकर रेगुलेटर उस तरह उतनी बारीकबीनी से देखते नहीं हैं कि जब हम रॉ मटेरियल अपनी टायर मैन्युफैक्चरिंग के लिए इंपोर्ट करते हैं वहाँ सिचुएशन बिल्कुल इन्वर्स है। वहाँ लाइक एक हमारा मटेरियल है उसकी इस वक्त मार्केट प्राइस $700 है पर टन, अब उसकी जो असेस्ड वैल्यू है फिक्स किए हुए है $1,000। अब जो $700 उसकी मार्केट प्राइस है, $1,000 उसकी असेस्ड वैल्यू फिक्स की हुई है, तो इसकी वजह से 30% जो एडिशनल असेस्ड वैल्यू फिक्स की हुई है उसके ऊपर एडिशनल ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस लोकल मैन्युफैक्चरर को देने पड़ते हैं, जो कि इवेंचुअली जो है ना कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को इंक्रीज़ करता है। गवर्नमेंट इस चीज़ को भी देख रहे हैं। देखें,
जितनी भी पाकिस्तान के अंदर इंपोर्ट हो रही है, जितने भी इंपोर्टर हैं अगर उनको देख लिया जाए, वो अपनी अपनी सारी डाटा तो कस्टम डिपार्टमेंट के पास होता है, वीबॉक में डाटा है, तो अगर उसको भी साथ साथ मंथली बेसिस पे अलाइन किया जाए तो इससे भी ये हो सकता है कि ये लोकल इंडस्ट्री को फर्दर फैसिलिटेशन मिलेगी और वो दैट इंडस्ट्री विल बिकम मोर कम्पटिटिव विद दी होस्टाइल कम्पिटिशन फ्रॉम अब्रॉड इन टू दी पाकिस्तान मार्केट। तो ये एक सेकेंड मेजर है कंट्रीब्यूशन। थर्ड मैंने एक्सपोर्ट की ऑलरेडी दे दिया कि एक्सपोर्ट के अंदर भी कुछ मार्केट्स के लिए स्पेशल इंसेंटिवाइज करना चाहिए, जिस तरह टेक्सटाइल सेक्टर्स को स्पेशल ड्यूटी ड्रॉबैक्स दिए थे कुछ कंट्रीज़ में जो 3% तक जाते हैं। अगर यही परसेंटेज टायर इंडस्ट्री को भी एक्सटेंड की जाए तो आई बिलीव कि ये एक्सपोर्ट टायर इंडस्ट्री की तकरीबन अगले आने वाले साल में ये डबल, हर साल डबल होती रहेगी। सो लास्ट में मैं आपसे सबसे इम्पॉर्टेंट एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगी, बिकॉज यू नो आप टायर इंडस्ट्री से हैं, यू आर वर्किंग एट माशाल्लाह वेरी सीनियर लीडरशिप पोजीशन, और आज आपने काफ़ी अच्छी गाइडेंस भी हमें जो है वो दी है थ्रू आउट द सेशन। सो मेरा आपसे सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि वाई पीपल ऑफ पाकिस्तान शुड बाई पाकिस्तानी टायर्स। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, बी पाकिस्तानी एंड बाई पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स बिकॉज इंडियंस बाई इंडियन प्रोडक्ट्स। Yes, but this was on the lighter note, but with regard to tire industry, I tell you, this tire industry is now producing high quality products with very competitive prices. The products being produced by this tire industries are not in any case less than the products being supplied here by our hostile countries like India, like China or other Korean countries. The local industry now requires your support. If you support the local industry, local businesses will grow, Pakistan economy will grow, and we all will be there to reap the benefit of these happenings in the foreseeable future. Thank you very much indeed, a very nice end to our session, that you are Pakistani, support local industries and that's how our economy will grow. So ladies and gentlemen, aaj ke hamare jo guest the, industry leader the, expert the, Sir Ghulam Abbas, who is the CFO Panther Tires, aur unhone kafi interesting hamare sath aaj suggestions bhi share ki aur insights bhi share ki related to a very fast growing industry, tire industry of Pakistan. In the next ICMA Advisory Forum, I promise to bring to you another industry leader. Wait for the next episode and click subscribe to our YouTube channel. Allah Hafiz.